भारी बारिश से कई नेशनल और स्टेट हाईवे हुए ठप, यातायात पूरी तरह प्रभावित। मसूरी बैंड पर मलबा आने और जीवन आश्रम के पास रोड वॉश आउट होने से मार्ग पूरी तरह बंद। आमशेरा के पास भी मलबा आने से मार्ग अवरुद्ध, वाहनों की लंबी कतारें। रानी पोखरी, गुजराडा, देवप्रयाग, गजा और डावरखाल, कुरी, गुरियाली मार्ग भी बंद। रायपुर, कुमाल्टा, मलेठी, पंजौरा और गुलर, सिलगयानी, मटियाली मार्ग भी मलबे में दबे। प्रशासन ने अलर्ट जारी कर मशीनें लगाई। रोड क्लियरेंस का काम युद्ध स्तर पर जारी। यात्रियों से अपील, फिलहाल पहाड़ी मार्गों पर अनावश्यक यात्रा से बचें।